shake them, shake them. Touchpad में हेलो फ्रेंड, पिछले ब्लॉग में आपने देखा कि मैंने हस्बैंड को सरप्राइज़ में क्या दिया PS5 और उनका खुशी का ठिकाना नहीं था। उनकी अनबॉक्सिंग भी आपने देखी होगी, अगर नहीं देखी तो चेकआउट कर लो। इस ब्लॉग में देखोगे इंस्टॉलेशन और कंट्रोलर के फीचर्स। यूज़ कर रहे हैं PS5 को तो ये बुकलेट पढ़ लीजिएगा। इसमें इजी तरीके से बताया आपको कैसे कनेक्शन करना है, कैसे स्टार्ट करना है, सेटअप करना है। तो मेरा रिकमेंडेशन है कि आप एक बार इसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़र हैं तो ये यहाँ पर ये सेफ्टी स्टिकर दिया हुआ है, इसको हम धीरे से हटाते हैं। ये जो मैंने स्टैंड दिखाए थे ये इनको यहाँ पर इंस्टॉल करना है इस तरीके से। ये अंदर की तरफ ऐसे होंगे। दोस्तों, अगर ये ब्लॉग आपको हेल्पफुल लगी हो और इंटरेस्टिंग लगी हो तो एक लाइक, एक कमेंट, एक शेयर जरूर करें एंड सब्सक्राइब फॉर मोर ग्लिटरी लिशा यूट्यूब चैनल। काफ़ी अच्छी क्वालिटी की कॉर्ड दी हुई है। बस इट इज़ नाउ रेडी टू गो। और जब इसको फर्स्ट टाइम आप कनेक्ट करेंगे तो आपको ये साथ में दी हुई केबल ये भी फर्स्ट टाइम यूज़ के लिए कनेक्ट करनी ही पड़ेगी। Just look at that, HDR on हो गया। Oh my god, it's so good. My PS5. क्या भर रहा है इसके अंदर ऐसे? ये देखो उसके पुरानी डिवाइसेस कौन कौन से आए ये दिखा रहा है। इसके बाद ये आया, उसके बाद ये आया। वो PS4 था ना वो वाला? अब ये आया। Introducing dual sense wireless controller, vibration. Oh my god, कितना हार्ड है vibration। Adaptive trigger करो। Oh wow! देखो गाइस, मैं डिजाइन बना रही हूँ यहाँ पे। Shake them. Touchpad में shake them. So guys, they are enjoying the inbuilt game. So I'm going to sleep.